बुढ़वा, तू हमारे मेहनत पर पानी काहे फेर रहा है रे? नहीं समझ में आ रहा है। हम यहाँ दिन भर मेहनत करके गर्मी बढ़ा रहे हैं और तू पीछे से बरस के ठंडा कर दे रहा है। तो आप ही की गर्मी की वजह से ना पानी जल्दी जल्दी वेपोराइज हो रहा है और हम लोग बन रहे हैं। पढ़ाएगा तू हमको विज्ञान? जब महीना का बंटवारा हो गया है तो तू मई में यहाँ क्या कर रहा है रे? अरे तो ओवरलोड हो जा रहा है, कितना कंट्रोल करें? तो बहुत मन बढ़ गया है, किसी का भी सीजन में घुस के बरस जा रहा है। तो क्या करें? आपके गर्मी की वजह से लड़की सब मुंह ढक के निकल रही है, मुंह नहीं देख पाते हैं, और जब हम बरसते हैं तो छम छम करके छत पर नाचती है सब। हाँ ठीक, हमारी जिंदगी का एक ही मकसद है, इस सब को तंदूरी इंसान बना देना है। तो तू हमारा रास्ता मत आओ। काहे इतना तमतमाए हुए हैं? इंसान तो भगवान का सबसे खूबसूरत रचना है, सबसे घटिया रचना है। इतनी सुंदर धरती को ये सब कूड़ा का ढेर बना दिया है।